हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो मैंने एक माइक ऑर्डर किया था मीशो ऐप से। देखते हैं, इसकी खोलते हैं और कैसा है माइक ये भी देख लेते हैं। इसको खोलते हैं। पहले ये ठप्पा निकल गया, फिर इसके अंदर ये निकला और एक ये निकल गया। ये फ़ोन के पीछे लगता है और ये निकल गया माइक, ये देखो। और इसके अंदर तो एक ये निकली है, यहाँ पर लगता है इसके साथ में। और एक ये निकली है इसके, मतलब चार्जिंग वगैरह होगा इससे। ये चार्जिंग केबल और कुछ इस तरह का है इसके अंदर। ये इसके अंदर सेट हो जाता है। ये कुछ इस तरह का सेट हो जाता है। और ये पिन है जो इस फ़ोन के यहाँ पर लग जाती है, ऐसे लगती, कनेक्ट अपने आप हो जाता है। और कुछ नहीं। धन्यवाद।